डाट है ना डाट दो चार ने फाड़ी रुक ने कुछ करना नहीं फाड़ना रुक ना फाड़ेंगे आप जब बोलिएगा तबे फाड़ेंगे नहीं फाड़ेंगे मैं सुने चाहिए एक बार नाम आ सुन तो मोबाइल के नाम आ सुन ल कौन को मैच बड़ा अरे कौन है रे का नाम ऑन सुन लियो ना सुन ली बहुत अच्छा। देखिए Redmi 6 Pro अभी आया है और इसमें क्या निकलता है नहीं निकलता है उसका हम वीडियो बना रहे हैं। जी हाँ, अनबॉक्सिंग साइन कर दो वो करते हैं। जब ब्लूडार्ट कंपनी से मंगवाए थे, कुरियर सेवक है मेरा। साइन नहीं करता पहले देखता था, पहले साइन करो, पहले पैसा पैसा ले लिया साइन कर क्या करे रुक जो ना क्या पहले कंपनी खोले मार के रो लगले अच्छा के खोलिए गले रुकिए ना भाई साहब, थोड़ा सामान देख लेते हैं ना क्या है ना, देख लीजिएगा तो हमको दे दीजिएगा उसके बाद तो साइन होवे न करेगा। नीचे हम जाएंगे सिखाना बात है क्या चलिए हम भी चलेंगे। एरे गोचली देखता रात में बोल बहुत दूर जाना। अरे वाह ई कलर मंगाया रेड कलर दीनानाथ चौहान कलम रख ठीक ले तो हाई टेक ओह व्हाट अ मोबाइल, वेरी नाइस मोबाइल। अरे भाई जो कलर उधर का आती वाला कवर दल को गजब, कहां छ कवर कलर अच्छा ना जगह दो भाई जो गजब मोबाइल है, छोटा मोबाइल एकदम पतला से गजब सीन छ मोबाइल। नगल जके माय तो नहीं भाई चारने के मोबाइल हॉट गर्दा कलर छ मगर जे के गर्दा मोबाइल है, ए ओ गर्दा मोबाइल नहीं वाला मैंने गर्दा गर्दा नहीं लगा सब भाई है ना मुंह पे चिपका दे Redmi 6 Pro भाई जो गर्दा से 12+5 છે लबे हम मोबाइल हमरा दा पांचो जे कैमरा छै जबरदस्त बाबू 5 गो कैमरा छ, 5 के कैमरा जे छै ना अच्छा फोटो खींच फोटो निकालो तो चालू होवे दे रे